एक दिन जंगल में मिकू नाम का एक बंदर पेड़ की डाली पर बैठकर अकेले अकेले चाय पी रहा था। तभी एक तोता आकर बोला, अबे, तू अकेले ही चाय पी रहा है? मैं कहाँ हूँ? मिकू बोला। अकेले पीने में ज्यादा मजा है, किसी के साथ बांटने से मजा चला जाता है। तोता गुस्से में चिल्लाया, चाय दे, मैं भी पीऊंगा अभी। दोनों खींचातानी करने लगे। चाय का कप उछल गया। दोनों जमीन पर गिर पड़े। चाय उड़कर उनके ऊपर गिर गई। कप भी टूट गया और दोनों चुपचाप हो गए। अगले दिन दोनों मिलकर एक साथ बैठकर चाय पी, पर फिर भी वे दुखी हो गए। क्यों? क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।